अगर आप भी आईफोन लवर है तो मोहित वाल द्वारकापुरी लेकर आ गया आपके लिए इंदौर का सबसे बड़ा ऑफर। आईफोन 15 और आईफोन 16 पे आपको मिलेगी एक लग्जरी साइकिल और स्पीकर बिल्कुल फ्री। आईफोन 15 और आईफोन 16 खरीदने पे आपको देना मात्र 1999 रुपए और हम आपको दे देंगे एक लग्जरी साइकिल 10 साल वाली बिल्कुल फ्री और साथ में देंगे एक स्पीकर भी जिसका प्राइस है 3000 रुपए विद माइक वाला स्पीकर भी दे देंगे आपको बिल्कुल फ्री और साथ में मिलेगा आपको एक लकी ड्रॉ का ऑफर भी जिसमें आप जीत सकते हैं गोवा का ट्रिप और चमचमाती बुलेट भी। तो अगर आप भी आईफोन लवर है तो विजिट करें मोहित वाल द्वारकापुरी इंदौर में। थैंक यू।